everyone, I, Kanika, welcome you all to the first episode of Let's Talk It Out by Kanika. And first of all, thank you so much to all the people who appreciated me for starting this podcast. Thank you so much. So I will be talking a lot about mental health issues, relationship issues in my podcast. You know, it's a shame that mental health is not considered as important as any other health issues. We can't talk to our families, to our friends, to any other people as freely as we should. Do you feel like no one understands you? No one's listening to you, even though you're trying so hard? You have come the right way. Starting your own podcast may help you to let your heart out in front of so many kind strangers. If you haven't heard about Anchor, it's the easiest way to reach out to so many people. Let the world get to know the real you. Let them know that you are here for them. It's the easiest way to make a podcast. It's free. There are creation tools that will allow you to edit your podcast right from your phone, laptop or computer and wherever you are. Isn't it cool? You don't need any other paid apps. And if you feel like distributing your podcast to other platforms is such a task, I know it is. Anchor is there to your rescue. It's hassle-free. It will distribute your podcast for you on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and on many other platforms. You can make money from your podcast too. Then what are you waiting for? Let your voice be heard and let this cruel world know that humanity is still there. I know we have gone through so many phases in our lives that we don't talk about. But I think if it is bothering you so much, then talk about it. So I am here, breaking the stigma, and I am taking this initiative to talk about it as much as I can. And I will let you know that do not feel ashamed about it. COVID-19 happened, and that pandemic changed many of our lives, I know. किसी के लिए बहुत अच्छा करके गया वो टाइम एंड किसी के लिए इतना बुरा करके गया दैट इट इफेक्टेड आवर हेल्थ रिलेशनशिप्स फैमिली इशू दैट टाइम इफेक्टेड माई लाइफ टू एंड द टाइम गेव मी सम रियली इम्पॉर्टेंट लाइफ लेसन्स दैट आई एम गोना शेयर इट विद यू सो मुझे बहुत सारे लेसन सीखने को मिले उस टाइम पे बट आई एम जस्ट शेयरिंग सम ऑफ विद यू That should be actually followed by everyone out there. That should be a must in everyone's life. Life lesson one, making myself a priority. So I was a kind of person before that used to take care of people instead of me. मेरे को सबका ध्यान रहता था पहले ही मेरे अलावा. But pandemic में ऐसा कुछ हुआ life में that it made me realize कि कोई इम्पॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए इतना जितना मैं अपने लिए इम्पॉर्टेंट हूँ योर हैप्पीनेस डिपेंड्स ऑन यू वी ऑफन डिपेंड ऑन अदर पीपल कि दे विल मेक अस हैप्पी दे विल टेक केयर ऑफ अस वो हमारा ख्याल रख लेंगे वो हमारा देख लेंगे हम इतने डिपेंडेंट हो जाते हैं उन पर दैट हम भूल जाते हैं कि हमारी भी कोई लाइफ है हमारी भी कोई प्रायोरिटीज़ है लाइफ में हमारी भी कोई चॉइसेस हैं नहीं हम भूल जाते हैं ये सब चीज़ें बिकॉज हम अपने आप को प्रायोरिटी ही नहीं रख पाते हैं बिकॉज सामने वाला बंदा हमारी प्रायोरिटी बन जाता है एंड ये लॉन्ग टर्म नहीं चल सकता कभी भी लाइफ में एक ना एक दिन ये चीज़ें टूट जाएंगी मेक योर सेल्फ हेल्दियर हैप्पियर एंड लव योर सेल्फ बिकॉज दैट विल अफेक्ट योर रिलेशनशिप विद अदर पीपल वेन यू ट्राई टू मेक योर सेल्फ हैप्पी इट शोज ऑन योर फेस तुम्हारे चेहरे पर दिखता है कि तुम अंदर से कितने खुश हो और अंदर से कितने सैड हो यू नो इट अट्रैक्ट्स पीपल दैट यू लव योरसेल्फ अपने आप से प्यार करना सीखो लोग तुमसे अपने आप प्यार करेंगे डिपेंड मत रहो कि दैट पर्सन विल लव मी दैट पर्सन विल हील मी नो नेवर
अपने आप को हील करो पहले, बाकी सब चीज़ें बाद में आती हैं। एंड द अदर थिंग इज़ हमारे स्लीपिंग पैटर्न्स रियली अफेक्ट आर हेल्थ, रियली अफेक्ट आर मेंटल हेल्थ रियली, बिकॉज व्हेन यू स्लीप लेट अगले दिन उठोगे इरिटेटेड उठोगे फ्रस्ट्रेटेड उठोगे एंड पूरा दिन ख़राब जाएगा। नींद ही नहीं पूरी होगी तो पूरा दिन ख़राब जाता है। एंड वी एक्चुअली हमें लगता नहीं है ये कि इतना इम्पॉर्टेंट है सोना जल्दी या फिर पूरा टाइम पर सोना एंड पूरी प्रॉपर नींद लेना, बट वी डोंट फॉलो दिस। आई नो ये मैं भी फॉलो नहीं करती हूँ सच में, बट ये फॉलो करना चाहिए बिकॉज जब सोगे नहीं अगले दिन टायर्ड उठोगे, इतनी मिस्टेक्स करोगे ना, तुम्हारे टास्क कंप्लीट ही नहीं हो पाएंगे पूरे टाइम पर। इतनी धीरे धीरे करके तुम अपने टास्क कंप्लीट करोगे एंड यू विल बिकम लेस प्रोडक्टिव। सो प्लीज़ इफ़ आई एम टेलिंग दैट स्लीपिंग पैटर्न मेंटेन करना पड़ता है, मैं नहीं करती बट आई विल ऑल्सो डू इट, आई नो, बिकॉज मेरा भी दिमाग पे इफेक्ट करता है ये एंड आई थिंक इसको सुधारना बहुत ज़रूरी है। लाइफ लेसन टू, इट्स ओके टू टेक अ ब्रेक। यू नो आई हैव ऑल्सो लर्न दैट वेन एवर यू फील दैट दिस इज़ टू मच, आई कॉन्ट टेक इट एनी मोर, दिस इज अफेक्टिंग माई हेल्थ, माई मेंटल हेल्थ, स्टॉप देन एंड देयर, रियली स्टॉप इट। बिकॉज अपने आप को इतना प्रेशर देने का कोई मतलब नहीं बनता है, सारे काम खराब होंगे प्रेशर में, गुस्से में सारे काम खराब होते हैं। गिविंग योर सेल्फ अ ब्रेक डजेंट मीन कि तुम हार गए हो लाइफ से एंड तुम ये काम रोक रहे हो। इट डजेंट मीन दैट यू हैव फेल्ड, नो। टेकिंग अ ब्रेक मीन्स अभी इसको मैं यहीं स्टॉप करूँगी एंड आई विल कंटिन्यू इट आफ्टर सम टाइम, आफ्टर फ्यू डेज, आफ्टर फ्यू वीक्स, जब भी मुझे सही लगेगा। नो वन विल टेल मी कि हाँ तूने ये काम रोक दिया, तूने अभी स्टार्ट करा था। इट्स ओके, पीपल विल जज यू एनी वे, बट डू इट एज यू लाइक इट। इफ यू फील दैट इट इज़ अ बर्डन, इट फील्स लाइक अ बर्डन ऑन यू दैट अब बहुत हो गया, थोड़ा टाइम चाहिए, टेक दैट टाइम, इट्स योर टाइम ओनली, गिव योर सेल्फ अ ब्रेक। योर बॉडी डोंट फंक्शन इन स्ट्रेस। नोटिस द पैटर्न व्हेन एवर यू आर इन स्ट्रेस एंड यू कांट टेक इट एनी मोर, बट वी थिंक कि नहीं इट्स ओके, ये काम हमें ये टाइम पे पूरा करना है, सो वी ट्राई टू वर्क ऑन दैट। हम तब भी बहुत मेहनत करते रहते हैं वो काम कंप्लीट करने के लिए, बट हमें पता होता है कि हमसे नहीं हो पाएगा एंड सीरियसली नोटिस इट, हमसे वो नहीं हो पाता है उस टाइम बिकॉज हमारा दिमाग चलना बंद हो जाता है, हमारी बॉडी चलनी बंद हो जाती है उस वे में बिकॉज हम इतने स्ट्रेसफुल होते हैं और नहीं करा जाता हमसे कोई काम। सो डू नॉट फील गिल्टी अबाउट इट कि मैंने तो ब्रेक ले लिया, मैं तो सबसे पीछे हो जाऊंगी, अब वो लोग मुझसे आगे निकल जाएंगे। इट डजेंट मैटर, हर इंसान को लाइफ में कभी ना कभी रुकना पड़ता है। इंसान भागते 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 कितना भाग लेगा, थक जाएगा वो एक दिन। तुम जल्दी थक गए, वो थोड़ा लेट थक गया, इट डजेंट मैटर, क्या फर्क पड़ता है। इफ यू फील टायर्ड ऑफ रनिंग देन स्टॉप, टेक सम ब्रेक, अपने पे काम करो उस वक्त। डोंट बर्डन योरसेल्फ बाय वर्किंग सो हार्ड that it may affect your health, mental health. If you feel it is necessary to take a break, stop and take a break. That's it. Come back again whenever you feel like, start working on it again. That's it. It's so simple. Life lesson 3. Remember when to say no. You know, there are so many people around us that are so generous, so genuine and so kind-hearted people, जिनसे no बोला ही नहीं जाता अपनी life में, वो मना ही नहीं कर पाते किसी बात के लिए, just because उनको ऐसा लगता है कि मेरी वजह से किसी का काम नहीं रुकना चाहिए, या फिर वो भूल जाते हैं कि हमारी कुछ limits होती हैं जिसके beyond हमें नहीं जाना चाहिए, but वो चले जाते हैं कुछ लोगों के लिए because वो बुरा नहीं करना चाहते किसी का, या फिर उनको ऐसा लगता है कि अगर हम मना कर देंगे किसी काम के लिए तो वो बुरा मानेंगे, हमारे बारे में गंदा सोचेंगे, गलत सोचेंगे।
बट इतना अच्छा इंसान नहीं बनना चाहिए, कभी भी लाइफ में नहीं बनना चाहिए। अपने बारे में सोचो सबसे पहले, प्रायोरिटी तुम्हें खुद को रखना है सबसे पहले, कोई और इंसान तुम्हारी प्रायोरिटी होनी ही नहीं चाहिए, बाद में आती प्रायोरिटी, पहले प्रायोरिटाइज योर सेल्फ फर्स्ट। सो समटाइम्स इन लाइफ वी एक्चुअली बिकम सो स्टक कि हम कन्फ्यूज हो जाते हैं कि हमें कंटिन्यू करना है ये काम किसी के लिए या फिर हमें नहीं करना। सो वी नीड टू रिमाइंड आर सेल्स एवरी टाइम इफ समवन टेल्स यू टू डू दिस और डू दैट, सबसे पहले याद करो दैट यू हैव योर लिमिट्स एंड यू हैव योर बाउंड्रीज दैट यू डू नॉट विश टू क्रॉस एनी टाइम इन लाइफ। अगर कुछ भी लाइफ में कुछ भी चल रहा है, कुछ भी कोई करने को बोलता है और अगर वो आपके बाउंड्रीज और लिमिट्स के अंदर है तो क्या प्रॉब्लम है वो काम करने में। बट इफ़ दैट वर्क रिक्वायर्स दैट यू शुड क्रॉस योर बाउंड्रीज, नहीं करने का वो काम, क्यों करने का वो काम। वी ऑफन थिंक कि अगर हम किसी को कुछ मना कर देंगे करने के लिए तो सामने वाला इंसान क्या सोचेगा हमारे बारे में कि इतना नहीं कर सकती हमारे लिए। सो हम बहुत पोलाइट वे में नो बोलने के लिए, स्पेशली हम बहुत पोलाइट वे में नो बोलते हैं, लाइक अच्छा ठीक है, आई विल सी, देखते हैं, शाम तक बताऊंगी, ओके, मैं देख लूंगी कैसे होता है काम। वो टालना वाला काम नहीं करने का। बी फर्म विद योर वर्ड्स, बी फर्म व्हेन यू से नो। पता लगना चाहिए सामने वाले इंसान को दैट यू आर नॉट इंटरेस्टेड एनी मोर, बिकॉज उनको तो यही लगेगा कि ये टाल रही है, कर लेगी कभी ना कभी, दे विल टेक एडवांटेज ऑफ यू यार एनी टाइम इन लाइफ। बी फर्म इन योर वर्ड्स, बी फर्म इन योर वॉइस, दैट सामने वाले इंसान को पता लगना चाहिए दैट यू आर नॉट इंटरेस्टेड एनी मोर एंड यू आर सेइंग नो एंड दैट्स इट। वी हैव ऑलरेडी हर्ड दिस मिलियंस ऑफ टाइम्स दैट नो मीन्स नो, बहुत लड़कियों से सुना होगा ये दैट नो मीन्स नो, बट इट इज़ नॉट फॉल्स ऑल्सो। If I say no, then there's no point of discussion anymore. End of discussion. You just have to set your boundaries, set your limits. Bas, aur kuch nahi. Life lesson 4. Don't let anxiety empower you. The truth is, anxiety hampers your daily life. Anxiety do not let you live your life the way you want. It hampers your future, it hampers your... It do not let you live your life, it hampers your daily life. You know how it feels when you get anxiety? You become so nervous, so restless. You are just out of control. Aapke thoughts hi out of control chale jaate hain. So, itna restless sa feel hota hai that aapke thoughts aise bhagte hain na, that you cannot even stop it. Your breathing becomes so heavy, you breathe so rapidly, control nahi hota wo. You sweat a lot, you tremble a lot in anxiety and you get a small attacks that is called panic attacks and us time aisa feel hota that chota heart attack aa raha hai. So you feel like you're dying. You cannot even breathe properly. Your chest becomes so heavy that tum aisa nauseous a feeling aata hai. It is so heavy feeling na that you cannot let it go so easily because that empowers your body, empowers your mind that you cannot let it go so easily. It is a task. You just have to work on it. You just have to work on it. And you have to work daily for it. There are so many people out there that they cannot even pay for the treatment. They cannot even pay for the therapy. So, उसके लिए एक ही वे पॉसिबल है कि हमें खुद ही एंजाइटी को भगाना है अपनी बॉडी से, अपनी लाइफ से. अपनी डेली लाइफ को तो हम हैम्पर नहीं कर सकते. हमारा फ्यूचर बर्बाद, सब बर्बाद एंजाइटी की वजह से. बिकॉज anxiety holds you back. Anxiety holds things back that you love. Anxiety holds the, you know, the relationships. Anxiety holds back everything. Everything exactly. It will
टेक यू अ स्टेप डाउन ओनली. ऊपर तो बढ़ने नहीं देती एंजाइटी कभी भी नहीं. इट विल ओनली टेक यू स्टेप डाउन. सो यू जस्ट हैव टू फाइट विद इट. फाइट विद इट एनी हाउ एंड यू हैव टू विन ओवर इट. एंड उसके लिए एक फंडा हो सकता है. अगर किसी ने ये ट्राई नहीं करा है सो ट्राई इट, बिकॉज आई हैव ट्राइड इट एंड आई हैव काम्ड माई एंजाइटी डाउन थोड़े थोड़े परसेंटेज में. एंड वो बढ़ भी जाती है परसेंटेज कभी, बट बहुत कम होता है ऐसा कि परसेंटेज बढ़ जाए मेरी एंजाइटी की. बट एक फंडा है मेरे पास दैट विल काम योर एंजाइटी डाउन. यू हैव टू टेल योर सेल्फ इंस्टेड. यू हैव टू टेल योर सेल्फ और यू कैन जस्ट शाउट एट योर सेल्फ. या एग्जैक्टली, बोलना कभी कभी बहुत लगता है कि बहुत छोटी बात है बोलना. चिल्लाओ अपने ऊपर. एंड क्या चिल्लाना है? अपने आप को बोलना है दैट आई एम इन कंट्रोल. एंजाइटी कैन नॉट एम्पावर मी. लाइक से पॉजिटिव थिंग्स टू योर सेल्फ. पॉजिटिव में कुछ भी आ सकता है. यू कैन टेल योर सेल्फ दैट आई एम इन कंट्रोल. आई एम स्ट्रॉन्गर देन एनी थिंग एल्स. एंजाइटी कैन नॉट एम्पावर मी. एंजाइटी कैन नॉट एम्पावर माई माइंड. एंजाइटी कैन नॉट एम्पावर माई बॉडी. शाउट एट योर सेल्फ एंड से इट लाउड. जितना जोर से बोल सकते हो, जितना जोर से चीख सकते हो, ये बोल के बोलो. बिकॉज यू हैव टू टेल योर माइंड. अपने माइंड तक ये बात पहुँचानी होती है दैट एंजाइटी कुछ नहीं कर सकती मेरा. बिकॉज एंजाइटी ऑलरेडी आपके माइंड पे पावर ले चुकी है. बट ऐसा नहीं होना चाहिए. टेक दैट पावर बैक फ्रॉम एंजाइटी एंड शाउट एट योर सेल्फ एंड टेल योर सेल्फ दैट एंजाइटी कैन नॉट एम्पावर मी एंड आई एम स्ट्रॉन्ग. इट कैन नॉट कंट्रोल माई लाइफ. इट कैन नॉट हैम्पर माई डेली लाइफ. आई विल गो आउट, आई विल ईट दिस एंड आई विल टॉक टू दैट पर्सन. बिकॉज इफ इट इज हिंडरिंग थिंग्स दैट यू डू ऑन अ डेली बेसिस, सो ट्राई सेइंग दैट. इट विल हेल्प. इट विल हेल्प. द वे यू टेल योर सेल्फ थिंग्स, द वे यू शाउट एट योर सेल्फ, इट ऑल्सो मैटर्स दैट इन वॉट टोन यू आर टेलिंग योर सेल्फ दिस. बहुत काम वे में बोल रहे हो या फिर बहुत लो आवाज़ में बोल रहे हो, इट विल नॉट वर्क. यू हैव टू बी सो फर्म इन योर वॉइस दैट यू आर गिविंग ऑर्डर टू योर बॉडी. यू आर गिविंग ऑर्डर टू एंजाइटी दैट स्टेप आउट ऑफ माई बॉडी. स्टेप आउट ऑफ माई बॉडी एज सून एज यू कैन. Say like you're giving order to your body that my body is in control. I am in control. Anxiety cannot hold me back. Anxiety cannot empower me. Your tone matters when you tell yourself these things. And when you are in anxiety, your tone really matters how you say things to yourself. And it will work. Trust me. I have tried it. It is tried and tested formula. Yes. And last but not the least life lesson is that never quit. Exactly. We do not have to quit any time in life. There might be days where you just want to leave. Okay, leave. But come back again. Come back stronger. You might want a day or a week or months off. So take it. No one is holding you back. It's your right. But come back again. Come back stronger. You might want to run away from everything at time. So run away. No one is stopping you from running away. You can run away anytime. But come back again. Come back stronger. And one day, there might come a day where you will just get tired of everything, tired of leaving, tired of taking breaks, tired of running. You'll start back again then. Us then, you'll start back again. Even if it takes a hell lot of effort, really, you will start back again. But there's no scope of quitting. Never quit. Do not quit. Please.